सोनी का डीवीडी है, इसमें साउंड नहीं आ रहा था। तो इसका जो 32 वोल्ट था 32 वोल्ट वो बन ही नहीं रहा था, और 12 वोल्ट 5 वोल्ट 3.3 वोल्ट सब बन रहा था। डीवीडी वगैरह सब ऑन था, लेकिन सिर्फ साउंड नहीं आ रहा था। तो इसका जो यहाँ पे एक ट्रांजिस्टर लगा था, इसका ये देखिए, ये ट्रांजिस्टर था, 18-15 डाल दिया हूँ, चालू हो गया है। ये देखिए, ये ट्रांजिस्टर खराब था।